गिल्टी थी, बताइए। थी पीने में? हाँ। क्या ठीक हो गई? हाँ ठीक है। कितनी बार आई? 3 बार। 3 बार जल पिया है, गिल्टी आपकी ठीक हो गई। अच्छा, फ़ोन नंबर है कोई? नहीं। हाँ, कहाँ से आई? सिदौली से। पहले दिखाई नहीं देता था? हाँ, ढूंढ देखा। हाँ, अब सही साफ दिखाई देता है। साफ इतना नहीं मिलता। हाँ, फायदा है। फायदा है। समूह सन्नाहट नहीं जा रही है। अपना नाम बताइए। पीने के 30 हो गए। 1 साल से थे? हाँ। और नाम मान के सर। अच्छा, कहाँ से आई? पूर्णिया से। अच्छा, चलिए ठीक, बताइए। हमारे कुकड़े सही हैं और सांस लेने लगे हैं और दिमाग सही है। हाँ, पहले चिपक गई थी दांत? चिपकी नहीं, चिपकने लगी थी। अच्छा। 10-12 साल हो गए। सांस नहीं आ रही थी 10-12 साल से? कम सांस लेने कम रहा। अच्छा, अब सही। क्या नाम है आपका? ब्रजरानी। हाँ, कहाँ से हैं? धामा मोड़। मोबाइल नंबर, फ़ोन नंबर है कोई? नहीं। कहाँ से आई? ये नखलऊ। अच्छा, सर दर्द होता था? सर दर्द होता था? सर दर्द होता था? हाँ। कितने दिनों से होता था? ये करिहाव पे आते हैं। अच्छा, सही हो गया? हाँ। चलिए। हम? हाँ, हमें ठीक है। अच्छा, क्या नाम है आपका? अच्छा, क्या दिक्कत है? सांस फूलती। अब सही है? सही है। अच्छा, सांस फूलती थी और खांसी भी आती थी? हाँ हाँ। कितने सालों से थी? अरे खांसी तो बहुत दिन से। बहुत दिन से, मतलब 10 साल से? हाँ। अब सही है बिल्कुल। ठीक, बताइए, नाम बताइए। हम ज्ञानमती नाम है। पहले से बोले से ज़्यादा अमरजीत है। पहले फालिश हो गई थी? हाँ, फालिश हो गई थी। अब सही बोल लेती हैं? अब कम सही बोल पाते हैं सही। अच्छा। राम बैंक चौराहा। आरती नाम? जी, आरती नाम है। राम बैंक चौराहा पर रहते हैं। और बच्चा नहीं हो रहा था? बच्चे नहीं, 2 बेटियां हैं। अच्छा। तो हमने सोचा एक लड़का। उसके बाद नहीं हो रहा था? हाँ, लड़का मतलब नहीं रुकता है। हाँ, अब सही है? अब हाँ, अब सही है। तो कितने महीने से? 2 महीने से। 2 महीने से। नंबर बताइए अपना, कौन सा नंबर तो नहीं। मोबाइल नंबर नहीं?